بسم الله الرحمن الرحيم ومن ثم قال إن المشتق لا يدل على النسبة ولا على الموصوف لا عاما ولا خاصا بل معناه هو القدر الناعت وحده هذا هو الحق ويؤيده ما قال ابن سينا وجود الأعراض في أنفسها هو وجودها لمحالها और इसी वजह से वमिन सम्मा इसी वजह से काला कहा इसका मर्जा जो है वो मुहक्किके दब्बानी है बाज़ुल अफाज़िल जो इबारत में मशहूर था उसकी तरफ ज़मीन लौट रही है इसी वजह से मुहक्किके दब्बानी ने कहा कि मुश्तक नहीं दलालत करता है निस्बत पर वला अलल मौसूफी और ना मौसूफ पर لا عاما ولا خاصا نا موصوف عام پر نا موصوف خاص پر بلکہ اس کے معنی هو القدر الناعت فقط قدر ناعت کے ہیں یہی بات حق ہے وَيُؤَيِّدُهُ مَا قَالَ ابن سینا اور وہ قول جو اس کی تائید کرتا ہے وَيُؤَيِّدُهُ اس کی تائید کرتا ہے وہ قول جو ابن سینا نے کہا کہ اعراض کا وجود ذاتی وجود الاعراضی فی انفسها اعراض کا وجود ذاتی ہوا وجودها لمحالها ان کا اپنے محلوں کا ہی وجود ہے ہوا وجودها لمحالها ان کے اپنے محلوں کا ہی وجود ہے ومن ثم قال ان المشتق سے اصل بتانا کیا مقصود ہے تو ما قبل میں مصنف رحمت اللہ علیہ نے عرض عرضی میں جو اتحاد ثابت کیا ہے کہ عرض اور عرضی میں اتحاد ذاتی ہے یہ جو عبارت ہے یہ اسی پر متفرع ہے اصل اور اسی چیز کو مصنف رحمت اللہ علیہ سمجھانا بھی چاہ رہے ہیں بس کہ جس طرح مبدا جو ہوتا ہے جو عرض ہے وہ نہ تو نسبت پر دلالت کرتا ہے نہ موصوف پر دلالت کرتا ہے نہ تو موصوف عام پر اس کی دلالت ہوتی ہے نہ موصوف خاص پر دلالت ہوتی ہے تو اسی طریقے سے جو مشتق ہے جو عرضی کہلاتا ہے اس کی دلالت نہ تو نسبت پر ہوتی ہے اور نہ ہی موصوف پر ہوتی ہے تو اس سے بھی معلوم ہوا کہ مبدا اور مشتق ان دونوں میں اتحاد ہے اور جب عرض اور عرضی یہ جب مبدا اور مشتق ان کا اتحاد ثابت ہو گیا تو عرض اور عرضی کا اتحاد خود بخود ثابت ہو گیا ومن ثم قال اسی وجہ سے کہا ہے کس وجہ سے یعنی عرض اور عرضی میں اتحاد ہے اسی وجہ سے یہ بات کہی کہ مشتق نہیں دلالت کرتا ہے نسبت پر نہ موصوف عام پر نہ موصوف نسبت پر ولا علی الموصوفی اور نہ موصوف پر نہ تو موصوف عام پر اور نہ ہی موصوف خاص پر یعنی جس طریقے سے مبدا جو ہوتا ہے اس کی دلالت نہیں ہوتی ہے نسبت پر اور نہ موصوف پر دلالت ہوتی ہے اور مبدا کا نام ہے عرض اسی طریقے سے مشتق جو ہے وہ بھی دلالت نہیں کرتا نہ موصوف عام پر اس کی دلالت ہوتی ہے نہ موصوف خاص پر دلالت ہوتی ہے نہ ہی نسبت پر اس کی دلالت ہوتی ہے اور مشتق کا دوسرا نام ہے عرضی تو مبدا جو ہے یہ بھی دلالت نہیں کرتا اور عرضی بھی دلالت نہیں کرتا جس جو مشتق ہے تو جب دونوں ہی کسی چیز پر دلالت نہیں کر رہے تو دونوں کا اتحاد ثابت ہو گیا اور مبدا اور مشتق کا جب اتحاد ثابت ہے تو عرض اور عرضی کا اتحاد خود بخود ثابت ہو جائے گا اچھا یہ بات مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر چھیڑی کیوں ہے اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ مشتق کے سلسلے میں تھوڑا سا اختلاف ہے کہ مشتق کہتے کس کو ہیں جمہور کا مسئلہ یہ ہے کہ مشتق تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے ذات صفت اور نسبت ان تین چیزوں کے مجموعے کو ملائیں تو مشتق بنتا ہے
तो जुमहूर के नज़दीक मुश्तक तीन चीज़ों का मजमुआ हो गया, ज़ात का, सिफत का और निस्बत का। इसको मिसाल से समझें, जैसे लफ्ज़ कातिब, इसके अंदर एक तो है मानए हदसी यानी किताबत, ये एक सिफत है। दूसरे है उस मानए हदसी की ज़ात की तरफ निस्बत, जैसे कातिब है किसी किसी ना किसी इंसान की तरफ ये किताबत की निस्बत हो रही है, तब तो वो कातिब बना है। बगैर ज़ात की तरफ निस्बत किए हुए मानए हदसी जाहिर ही नहीं हो सकते हैं, तो एक ना एक ज़ात का होना ज़रूरी है जिसकी तरफ किताबत मंसूब हो। तीसरी जो चीज़ है वो है मंसूब इलैह, यानी वो ज़ात जिसकी तरफ मानए हदसी मंसूब है, यानी वो जो कातिब है। तो मुश्तक इन तीन चीज़ों से मुरक्कब हुआ, ज़ात, सिफत और निस्बत से। ये मसलक जो है जुमहूर का है। सईद उस्सनद साहब फरमाते हैं कि मुश्तक सिर्फ दो चीज़ों से मुरक्कब होता है, ज़ात से और वस्फ से। और वो फरमाते हैं कि निस्बत ये चूँकि गैर मुस्तकिल है, इसलिए मुश्तक की इस मुश्तक जो है वो इस पर दलालत नहीं करेगा निस्बत पर। अगर मुश्तक निस्बत पर भी दलालत करे तो फिर मुश्तक को भी गैर मुस्तकिल मानना पड़ेगा, इसलिए कि निस्बत गैर मुस्तकिल है और गैर मुस्तकिल पर दलालत गैर मुस्तकिल ही कर सकता है। तो अगर इसकी निस्बत पर दलालत हो तो इसको गैर मुस्तकिल मानना पड़ेगा, और अगर हम मुश्तक को गैर मुस्तकिल माने तो फिर मुश्तक का मुस्नद इलैह बनना दुरुस्त नहीं होगा। हालांकि मुस्नद इलैह मुश्तक बनता है। अच्छा, मुस्नद इलैह बनना दुरुस्त क्यों नहीं होगा? वजह दरअसल ये है कि मुस्नद इलैह जो होता है वो तो मुस्तकिल होता है, और जब हमने इसको गैर मुस्तकिल मान लिया तो फिर ये मुस्नद इलैह नहीं बन सकता। इससे पता चला कि मुश्तक जो है वो निस्बत पर दलालत ही नहीं करेगा। तो ये सईद उस्सनद साहब का मसलक है कि मुश्तक दो चीज़ों से मुरक्कब होता है, एक ज़ात से और एक वस्फ से। निस्बत के गैर मुस्तकिल होने की वजह से मुश्तक उस पर दलालत नहीं करता, इसलिए कि अगर गैर मुस्तकिल चीज़ पर मुश्तक दलालत करे तो मुश्तक खुद गैर मुस्तकिल होगा, और गैर मुस्तकिल चीज़ मुस्नद इलैह नहीं बनती जबकि मुश्तक मुस्नद इलैह बनता है। ये दो मसलक हो गए। एक मसलक है मुहक्किक दवानी का। मुहक्किक दवानी कहते हैं कि मुश्तक सिर्फ एक चीज़ का नाम है, उसको आप माने हदसी कह लें या माने मस्दरी कह लें, जिसको मुसन्निफ ने कदरे नाइत से ताबीर किया है। पीछे जो मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है हुवल कदरु नाइत, ये इसके माना है माने हदसी के। कहना कि मुश्तक ना तो निस्बत पर दलालत करेगा, ना मौसूफ पर, मौसूफ आम पर भी नहीं, मौसूफ खास पर भी नहीं, बल्कि उसके माना कदरे नाइत के हैं। ये मुहक्किक दवानी का मसलक है। मुश्तक की निस्बत पर दलालत क्यों नहीं होगी? वो सईद उस्सनद साहब के जो मसलक था उसमें मजकूर हो गया कि निस्बत पर दलालत ना होने की वजह यह है कि निस्बत गैर मुस्तकिल होती है। अब दूसरी बात रह जाती है कि मौसूफ पर दलालत क्यों नहीं होगी मुश्तक की। तो मुहक्किक दवानी रहमतुल्लाह अलैह की दलील ये है कि अगर मुश्तक मौसूफ पर दलालत करे तो ये जो दलालत होगी मौसूफ पर, ये मौसूफ आम पर होगी या मौसूफ खास पर होगी। मौसूफ आम पर दलालत ना करने की वजह यह है कि मुश्तक ये कभी कभी फसल भी होता है, और जिस वक्त मुश्तक फसल हो अगर मौसूफ आम पर दलालत मानी जाए तो अर्ज आम का दुखूल फसल में लाजिम आएगा, और अर्ज आम का फसल में दुखूल बातिल है। इसको भी मिसाल से समझें, जैसे नातिक है, ये इंसान का फसल है। अब अगर ये मौसूफ आम पर दलालत करेगा तो इसकी ताबीर क्या होगी मौसूफ आम की? शैउन लहुन नुत्क, यानी हर वो चीज़ जिसके लिए नुत्क साबित हो, तो मुतलक शय के लिए नुत्क साबित होगा। शैउन लहुन नुत्क से मुतलक शय के लिए नुत्क साबित हो जाएगा।
अब जब मुतलक शय के लिए हमने नुतक को साबित कर दिया तो अब नातिक जो है ये इंसान का फसल नहीं रहा बल्कि इंसान का अर्ज आम हो गया, और इंसान गैर इंसान ये सब के लिए हमें साबित मानना पड़ेगा। जैसे माशी है इंसान का अर्ज आम है लेकिन इंसान और गैर इंसान सब के लिए मानना पड़ता है, ऐसे ही नातिक ये अर्ज आम हो जाएगा और इसको इंसान गैर इंसान सब के लिए साबित मानना पड़ेगा। हालांकि नातिक जो है वो इंसान के साथ खास है और इंसान का फसल है, तो इससे ये खराबी लाजिम आई कि अगर मौसूफ आम पर दलालत मानी जाए तो मुश्तक जो है ये कभी कभी फसल भी वाक़ होता है। अब ऐसी सूरत में जब मौसूफ आम पर इसकी दलालत होगी तो अर्ज आम का दुखूल फसल में हो जाएगा, और अर्ज आम का फसल में दाखिल होना बातिल है। जैसे नातिक इंसान का फसल है, अगर ये मौसूफ आम पर दलालत करे तो ताबीर हम करेंगे शेउन लहुन नुत्क। मौसूफ आम का तो मतलब यही हुआ कि आम चीज़ के लिए नुत्क को हम साबित कर दें तो शेउन लहुन नुत्क होगा, और जब आम चीज़ के लिए नुत्क साबित हो गया तो अब ये नातिक जो था इंसान का फसल नहीं बनेगा बल्कि अर्ज आम हो जाएगा। तो जो चीज़ इंसान के साथ ख़ास थी वो आम हो गई, और आम हो गई तो वो फसल वाक़ नहीं होगा, हालांकि नातिक इंसान का फसल वाक़ होता है। तो मौसूफ आम पर दलालत ना करने की वजह तो ये, मौसूफ ख़ास पर दलालत ना करने की वजह यह है कि अगर मौसूफ ख़ास पर दलालत करेगा तो उस सूरत में मुमकिन का वाजिब होना लाजिम आएगा जो दुरुस्त नहीं। ये कैसे लाजिम आएगा मुमकिन का वाजिब होना? ज़ाहिक, इसका सबूत इंसान के लिए मुमकिन है, और इसकी जो ताबीर है अल इंसानु ज़ाहिकुम बिल इम्कान से होती है, यानी इंसान इंसान ज़ाहिक है बिल इम्कान। अब अगर हम मौसूफ ख़ास पर इसकी दलालत माने तो इसकी जो ताबीर निकलेगी वो निकलेगी अल इंसान इंसान लहु ज़हक। ये ताबीर क्यों निकलेगी? क्योंकि ख़ास ज़ाहिक जो है ये इसका मौसूफ ख़ास इंसान लहु ज़हक निकलेगा, तो अल इंसान इंसान लहु ज़हक ये निकला, और इंसान इंसान लहु ज़हक ये सबूत शय लिनफ्स ही है, और सबूत शय लिनफ्स ही जो है वो वाजिब के कबील से होती है। भाई हमने जब कहा अल इंसान इंसान लहु ज़हक तो इंसान के लिए क्या साबित किया गया? ऐसी इंसानियत जिसके साथ में ज़हक लगा हुआ वो साबित की गई, तो इंसान के लिए इंसानियत मा ज़हक का सबूत ये सबूत शय नफ्स ही है, तो ये वाजिब के कबील से है। और जो चीज़ तो जो चीज़ मुमकिन थी यानी इंसान के लिए ज़हक का होना इसको इसका वाजिब होना लाजिम आया है, ये दुरुस्त नहीं है। तो इस वजह से मुश्तक की दलालत नस्बत पर भी नहीं हो सकती, ना मौसूफ ख़ास पर होगी और ना ही मौसूफ आम पर होगी। तो इसके जो माना है वो सिर्फ माने मस्तरी है या माने हदस ही आप उसको कह सकते हैं। وَيُؤَيِّدُهُ مَا قَالَ اس عبارت سے محقق دوانی کے قول کی تائید مقصود ہے، یعنی محقق دوانی نے جو کہا ہے وہ برحق ہے، اور اس کی جو تائید ہے وہ ابن سینا کے قول سے بھی ہوتی ہے۔ ابن سینا نے کہا ہے کہ اعراض کے لیے علیحدہ کوئی وجود نہیں ہوتا بلکہ محل کا وجود ہی اعراض کا وجود ہوتا ہے۔ تو جب اعراض اور محل دونوں کا وجود ایک ہے تو اس سے لازم آئے گا کہ دونوں کی ذات بھی ایک ہو، کیونکہ اگر ذات میں تغایر ہوگا تو پھر وجود میں اتحاد ناممکن ہے، اور ذات میں اتحاد اگر ہوگا تو وجود میں اتحاد ہوگا، اور وجود میں چونکہ اتحاد ثابت ہے اس سے معلوم ہوا کہ ان کی ذات میں بھی اتحاد ہے۔ تو اس سے جو ہے عرض اور محل میں اتحاد کی اصل تائید ہوتی ہے کہ عرض اور محل یہ دونوں متحد ہیں۔ یہ جو عبارت پیش کی ہے ابن سینا کی، ابن سینا کی عبارت سے عرض اور عرضی کا اتحاد نہیں ثابت ہو رہا بلکہ عرض اور محل کا اتحاد ثابت ہوتا ہے۔ عرض اور عرضی میں یا عرضی اور محل میں اتحاد اس عبارت سے ثابت نہیں ہوتا، لیکن بہرحال ایک چیز کا جو اتحاد ہے وہ ابن سینا کی عبارت سے ثابت ہو رہا تھا، اس وجہ سے تائید میں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے ابن سینا کی عبارت کو پیش کیا ہے۔